इस वीडियो को देखने के बाद आप किसी को भी ये आराम से बता सकते हो कि हमको नहीं कुछ लोगों को खर्राटे क्यों आते हैं। तो देखो, सबसे पहले ये तो हम सबको पता ही होगा कि जब हम मुंह से या फिर नाक से सांस लेते हैं तो ये हमारे गले से होते हुए हमारे फेफड़ों तक जाती है बराबर। लेकिन जब हम सोते हैं तो हमारे गले में मौजूद ये सॉफ्ट पैलेट और ये बोले तो ये घंटी नाम की मसल रिलैक्स रहती है, जिससे कुछ लोगों को तो कुछ नहीं होता, लेकिन दिक्कत उन लोगों को आती है जिनकी इस मसल का साइज थोड़ा सा बड़ा रहता है, क्योंकि ऐसे में जब वो सांस लेते हैं तो उनकी ये मसल वाइब्रेट होती है और बस इसी की वाइब्रेशन से बन जाते हैं हमारी चैन की नींद का चैन ले जाने वाले खर्राटे।